हेलो एवरीवन, वेलकम टू द टेकोमा। आज मैं मीवी का एक साउंड बार अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू करने वाला हूँ। तो चलिए पहले इस प्लास्टिक को खोल लेते हैं। यहाँ पर एक स्टोरी दिया गया है, ये आप देख सकते हैं। आप पॉज करके पढ़ सकते हैं ये। और यहाँ पर एक वारंटी क्लेम करने का प्रोसेस है। इस नंबर से आप वारंटी रजिस्टर कर सकते हैं। यहाँ पर मीवी का ब्रांडिंग दी गई है और यहाँ पर फोर्ट S16 लिखा है। 16 वाट मिनी साउंड बार है। तो यहाँ पर मीवी का ब्रांडिंग दी गई है। जो साउंड बार है उसका इमेज दिया गया है। यहाँ पर प्राउडली मेड इन इंडिया, इंडिया का फ्लैग है ये। और यहाँ पर पुश द लिमिट और कुछ इधर नहीं है। और यहाँ पर भी कुछ नहीं है। मैन्युफैक्चरिंग डिटेल्स है इधर 2999 रुपीज़। यहाँ पर MRP दिया गया है और यहाँ पर कुछ डिटेल्स दिया गया है, ये आप देख सकते हैं। मीवी फोर्ट S16 वाट मिनी साउंड बार, साउंड विथ 16 वाट आउटपुट है इसमें। सुपर सॉलिड बेस, पावरफुल ड्राइवर है। ब्लूटूथ 5.1 के साथ ये आते हैं। प्राउडली मेड इन इंडिया, 1 ईयर लिमिटेड वारंटी है। यहाँ पर टाइप सी का चार्जिंग मिल जाएगा और कनेक्टिविटी का ऑप्शन है। ये ब्लूटूथ, माइक्रो SD, ऑक्स एंड USB कनेक्टिविटी के साथ आते हैं ये। और यहाँ पर कुछ नहीं है। चलिए इसके अंदर क्या है खोल कर देख लेते हैं। चलिए ये मीवी का बॉक्स है। यहाँ पर इसका ऑक्स केबल है और क्या है, और ये टाइप सी का केबल है। चलिए इसके अंदर क्या है आपको दिखा देता हूँ। ये एक वेलकम कार्ड है, यहाँ पर मीवी का ब्रांडिंग दी गई है। और ये वारंटी कार्ड है, 1 ईयर का वारंटी है। रजिस्टर करना पड़ेगा पहले आपको इसको। ये कुछ नहीं है। ये दोनों केबल है, एक ऑक्स केबल है और एक चार्जिंग केबल है जो कि स्पीकर को चार्ज करने के लिए काम आएगा। और ये यूज़र मैनुअल है, ये सब पढ़ने का ज़रूरत नहीं है, वीडियो में बता दूंगा। इसका प्राइस आप देख लीजिए, यहाँ पर लिखा है मीवी फोर्ट S16 साउंड बार। इसका प्राइस है 999 रुपीज़ में मेरे को मिल गया। इसको मैंने फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया था, आप जाकर खरीद सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक है। ये हमारे पास आ गया मीवी का फोर्ट S16 साउंड बार। ये इसका पॉज एंड प्ले करने का बटन है, ये साउंड कंट्रोल करने का बटन है। और इससे ही आप प्रीवियस एंड नेक्स्ट कर सकते हैं। इसको 5 सेकंड दबा कर रखना पड़ेगा तब ये नेक्स्ट या प्रीवियस होगा। और ये मल्टी फंक्शन का बटन है। अगर आप ब्लूटूथ से ऑक्स से आना चाहते हैं तो ये दबा कर रखना पड़ेगा। ये ऑन ऑफ का बटन है और ये ऑक्स कनेक्ट करने का ऑप्शन है। और ये माइक्रो SD का स्लॉट है। ये USB है, इससे आप पेन ड्राइव कनेक्ट कर सकते हैं। और ये DC 5 वोल्ट टाइप C का चार्जर है इसमें, इसको चार्ज करने के लिए। चलिए, और ये एक फैब्रिक है, ये आप देख सकते हैं। फैब्रिक का क्वालिटी बहुत अच्छा है। और इधर मीवी का ब्रांडिंग दिया गया है। ये मेटालिक है और इसका फाइबर बहुत अच्छा है। और इधर दोनों ग्रिप दिया गया है, ये रबर का है ग्रिप। इसका प्लास्टिक बहुत अच्छा है। ये 2-3 मंथ पहले ये लॉन्च हुआ था। 2 लॉन्च हुआ था, एक मीवी फोर्ट S16 है और एक मीवी फोर्ट S24 है। ये 16 वाट का है और 24 वाट का है। अगर आप उसका वीडियो देखना चाहते हैं तो कमेंट कर दीजिए, उसका भी एक वीडियो बना देंगे आपके लिए। चलिए इसका साउंड क्वालिटी सुन लेते हैं पहले। चलिए, ये इसका ऑन ऑफ का बटन है, इसको ऑन कर देता हूँ। Power on. Bluetooth mode. पावर ऑन होने के बाद ये लाइट ब्लिंक हो गई। चलिए इसको पहले कनेक्ट कर लेता हूँ। चलिए देख लीजिए, ये आ गया मीवी फोर्ट S16।
ओके कर देता हूँ। Bed. ये फुल साउंड है, आप सुन सकते हैं। इसको दबा कर रखने से नेक्स्ट हो जाएगा। तो देख सकते हैं नेक्स्ट हो गया। और पीवीएस में आना चाहते हैं तो माइनस बटन को दबा कर रखना पड़ेगा। देखिए पीवीएस में आ गया, पीवीएस में आ गया। साउंड बहुत ज़्यादा है। ये इसका फुल साउंड हो गया। ये इसका फुल साउंड आप देख सकते हैं। और यहाँ पर मोबाइल का जो साउंड है वो बढ़ा सकते हैं आप। ये बहुत अच्छा फीचर्स है। अब मैंने बोट का एक स्पीकर को अनबॉक्सिंग किया था, उसमें अगर आप साउंड बटन को प्रेस करते हैं तो मोबाइल का भी साउंड बढ़ जाता है, लेकिन इसमें वो नहीं है। इसमें ये फुल साउंड है। और यहाँ पर भी आप बढ़ा सकते हैं, देख लीजिए यहाँ पर फुल साउंड है। और इधर माइनस करेंगे तो माइनस नहीं होगा। ये फुल साउंड है। Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all. एक बात है, अगर इसको फुल साउंड में 100% वॉल्यूम में सुनेंगे तो इसका डिस्टॉर्शन चालू हो जाएगा। 70 to 80 में चलाना, उसके ज़्यादा नहीं है। अगर बाहर चला रहे हैं तो ठीक है, 100% चला सकते हैं, लेकिन अंदर घर में तो 70 to 80 ठीक है। इसके ज़्यादा करेंगे तो ये डिस्टॉर्शन, इसका वोकल टोकल जो कुछ भी है सब खराब हो जाएगा। और इसका वॉल्यूम आप 100% कर देंगे तो उतना अच्छा आपको साउंड नहीं मिलेगा। अगर ये 70 to 80% में सुनेंगे तो ठीक है, बहुत अच्छा साउंड देगा ये। अब देख सकते हैं, देखिए ये लो साउंड है, इसका 80% कर रहा है, बहुत अच्छा है। साउंड आप सुन सकते हैं, बहुत अच्छा है। लेकिन इसको हम अगर 100% में कर देंगे तो आप देख लीजिए, देखिए इसका डिस्टॉर्शन शुरू हो गया। तो ठीक है, चलिए अगर वीडियो को अच्छा लगा तो लाइक शेयर एंड कमेंट कर दीजिए। और इसी तरह वीडियो चाहिए तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपके लिए और भी अच्छा वीडियो आने वाला है। थैंक्स फॉर वॉचिंग।